ये चिड़िया खाने के लिए चोरी करती है। और क्या चोरी करती है यार, देखकर मजा आ जाएगा। दरअसल यह है सीगल, जिसे पता है कि इंसान एक इंटेलिजेंट प्राणी है, इसीलिए वो जो कुछ भी खाएगा अच्छा ही खाएगा, और बस इसीलिए ये बीच पर आने वाले हर इंसान पर नजर रखती है। फिर इसका पिज्जा, बर्गर, चाउमीन, फ्राइज जो खाने का मन होता है, ये उसके हिसाब से ऐसे इंसान को ढूंढती है जो इसकी मनपसंद चीज खा रहा होता है, और फिर चुपचाप जाकर उसके पास से वो चीज चुरा लाती है। यहाँ तक कि ये सीगल तो पिछले 6 सालों से स्टोर में चोरी कर रही है, लेकिन आज तक कभी पकड़ी नहीं गई।